हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी प्रेगनेंसी को लेकर के बहुत ज़्यादा हैप्पी होंगे। तो फ्रेंड्स, गर्भावस्था के दौरान बेबी बॉय के सिम्टम्स जानने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि अगर आपके गर्भ में बेबी बॉय होता है तो आपको किस साइड, लेफ्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड भार यानी कि भारीपन ज़्यादा लगता है पेट के अंदर। पेट के ऐसे कौन से हिस्से में आपको अनुभव होता है कि बेबी बॉय पल रहा है। क्योंकि फ्रेंड्स, कुछ ऐसे हमारे सिम्टम्स होते हैं जो कि हमारे फेस के ऊपर बहुत सारे सिम्टम्स आ जाते हैं, जैसे कि पिंपल्स हो जाते हैं, छाइयाँ हो जाते हैं, दाग धब्बे हो जाते हैं और इसके अलावा हमारे स्किन काले पड़ने लग जाते हैं या फिर छोटे छोटे लाल लाल से दाने उभरने लगते हैं फेस के ऊपर। या आपने कई बार देखा होगा कि हमारी स्किन में खुजली होने लग। तो इन्हीं सब लक्षणों को देखते हुए हमारे घर के बड़े बुजुर्ग बोला करते हैं कि इन महिला को जो है बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। बट आज हम प्रॉपर तरीके से जो बात करने वाले हैं फ्रेंड्स, वो ये बोलने वाले हैं कि आपके गर्भ में अगर बेबी बॉय होता है तो आपको पेट के किस साइड में ज़्यादा भार महसूस होगा, लेफ़्ट या फिर राइट या फिर ऑफ या फिर डाउन। डाउन का मतलब ये है कि नाभि के नीचे या फिर पेट के ऊपरी हिस्से में, यानी कि पसली के साइड में आपको छाती के निचले हिस्से में भारीपन महसूस होता है। तो वो आपको कहाँ महसूस होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हाथ जोड़ के एक विनती ज़रूर करूँगी, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको कुछ बात बताती हूँ जिससे आप जान पाएंगे और पहचान पाएंगे कि आपके गर्भ में बच्चे का भार किस साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी जैसे आपका पहला, दूसरा या तीसरा महीना है, इस टाइम पे आपके गर्भ में जो भी बच्चा होगा, बेबी बॉय होगा या फिर बेबी गर्ल होगी, तो इस टाइम पे आपका भ्रूण जो है वो अवकृष्टि विकसित हो रहा है। बहुत ही कम अभी उसका अमाउंट है, वो बहुत ही छोटा है अभी। और जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी बढ़ती है, तो इसके बाद जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी बढ़ती है, बच्चे की हलचल किसी किसी महिला को 5वें 6ठे महीने में पता लगती है। लास्ट है, बच्चे का हलचल आपको 6 मंथ तक पता लग जाना चाहिए। जैसे जैसे बच्चे का विकास होता है फ्रेंड्स, बच्चा वैसे वैसे हाथ पैर चलाना स्टार्ट कर देता है। वही जब वो हाथ पैर चलाता है और बच्चे का विकास होता है, बच्चे का जब वज़न बढ़ जाता है, तो वही आपको एक भार टाइप में, या तो वो आपको नाभि के ऊपरी हिस्से में महसूस होता है या फिर नाभि के निचले हिस्से में या फिर लेफ़्ट साइड या फिर राइट साइड। तो मुझे मेरी प्रेगनेंसी के दौरान बेबी बॉय का मेरे पेट के अंदर भार जो है वो कहाँ महसूस होता था, और बच्चे की हलचल जो है, लड़के की हलचल, वो आपको कहाँ पे किस साइड में महसूस होगी, ताकि आपको कई हद तक अंदाज़ा लग सके। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको ये बातें बताना चाहती हूँ कि बहुत सारी महिलाएं ये बोलती है फ्रेंड्स कि अगर आपको ऊपरी हिस्से में, पसली के पास में, चेस्ट के साइड में आपको महसूस हो रहा है और आप जो कुछ भी खाते हो आपको ऐसा लगता है कि चेस्ट के ऊपर ही है, नीचे की ओर नहीं जा पा रहा है, और आपको ऐसा लग रहा है कि आपका बच्चा जो है वो बिल्कुल ऊपर के साइड कलेजे पे ही बैठा हुआ है, तो फ्रेंड्स, ये लक्षण जो है घर के बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि ये लक्षण बेबी गर्ल को दर्शाता है। वहीं पे इसके अपोजिट ये कहा जाता है फ्रेंड्स कि अगर आपके गर्भ में बेबी बॉय है तो बच्चे की मूवमेंट जो है एक्स की लेफ़्ट साइड में हो रही है,
और वो नाभि के नीचे हलचल करता है, तो आपको ये महसूस हो रहा है कि बच्चे की सर जो है ऊपर की तरफ है और पैर जो है नीचे की तरफ है। इसका मतलब ये नहीं है फ्रेंड्स कि आपका बच्चा उल्टा पैदा होगा। बच्चा अभी कितनी बार उलट पलट करेगा। बट अगर आपको बच्चे की हलचल नाभि के निचले हिस्से में महसूस होता है, तो ऐसा होता है कि आपको एक बेबी बॉय होगा। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि अगर गर्भ में बेबी बॉय होता है तो आपको गर्भ के अंदर बाहर के साइड महसूस होता है। फ्रेंड्स, आपके जो लेफ़्ट वाले हाथ है, अगर उस साइड आपको ज़्यादा भारीपन महसूस होता है, चुभन सी महसूस होती है और लेफ़्ट वाले साइड आपको कम महसूस होती है, राइट वाले हाथ में कम भारीपन लगता है और लेफ़्ट वाले साइड में आपको ज़्यादा भारीपन महसूस होता है, तो कहा जाता है कि आपके होने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। ये लक्षण जो है फ्रेंड्स, ये मैंने अपनी प्रेगनेंसी जर्नी में बहुत अच्छे से अनुभव करा था कि जैसे जैसे मेरी प्रेगनेंसी एडवांस हो रही थी, 7वें 8वें 9वें महीने में जा रहा था, तो मेरे बच्चे का भार जो था वो मुझे लेफ़्ट हैंड साइड पे महसूस होता था। इसके बाद जैसे ही मैंने एंट्री की थी, थर्ड ट्राइमेस्टर का मतलब होता है 7वां 8वां 9वां। इस टाइम पे आपको अपने बच्चे का जो भार है वो नाभि के निचले हिस्से में महसूस होगा। तो फ्रेंड्स, नाभि के निचले हिस्से में भार क्यों महसूस होता है? क्योंकि फ्रेंड्स, 7वें 8वें 9वें महीने में मेरा जो बच्चा है वो कभी भी अपना पोजीशन चेंज कर लेता है। अगर आपका डॉक्टर ने ये बोला है फ्रेंड्स कि आपका बच्चा टेढ़ा है, तिरछा है, उल्टा है, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। 9वें महीने में एक अल्ट्रासाउंड होता है जिसमें बच्चे की हार्ट बीट देखी जाती है, बच्चे की पोजीशन देखी जाती है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो आपकी पानी की थैली में पानी को देखते हैं, कहीं पानी कम तो नहीं हो गया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है पानी में, पानी प्रॉपर तरीके से है बच्चे के पास पानी के थैली में या फिर नहीं है। अगर पानी ज़रा सा भी डॉक्टर को कम लगता है तो वो आपके तुरंत डिलीवरी करवाते हैं, अन्यथा आपके बच्चे को खतरा हो सकता है। तो लास्ट टाइम पे जो अल्ट्रासाउंड होता है, जब आपके 36 वीक कंप्लीट हो जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा घबराने की ज़रूरत होती है कि अब बच्चा जो है नीचे की साइड नहीं होगा उसका सर। तो उससे पहले तो बच्चा बहुत जल्दी घूम जाता है। कई बार ऐसे केस आते हैं डॉक्टर के पास, क्योंकि फ्रेंड्स, जब मैंने डॉक्टर के पास गई थी तो वहीं एक पेशेंट और आई थी जिनके बच्चे का सर पूरी प्रेगनेंसी में उल्टा था। उल्टा होने का मतलब ये है फ्रेंड्स, पैर नीचे की साइड और बच्चे का सर जो था वो ऊपर के साइड आपके चेस्ट के आसपास होता है। इसको उल्टी पोजीशन कहा जाता है। सीधी पोजीशन होती है कि बच्चे का सर नीचे की साइड होता है, आपके योनि के आसपास, आपके नाभि के आसपास बच्चे का सर होता है और बच्चे का पैर आपके चेस्ट के आसपास होता है। इसे सीधी पोजीशन कहा जाता है। तो कई बार क्या होता है कि जब आपका लेबर पेन स्टार्ट होता है तो उस टाइम पे भी बच्चा अपने सर को नीचे कर लेता है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो फ्रेंड्स हमारे घर के बड़े बुजुर्ग बोला करते हैं, वो ये बोला करते हैं कि जिन गर्भवती महिला के कमर के निचले हिस्से में दर्द बना रहता है, तो उनको जो है बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं, और जिनको पेट में दर्द होता है उनको गर्ल होने के ज़्यादा चांस होते हैं। बट फ्रेंड्स, इसको लेके मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ। जब आपने प्रेगनेंसी कंसीव की होगी 1 से लेके 3 महीने के बीच में, तो आपको हमेशा पेट में दर्द नहीं होगा, कमर में हल्का हल्का दर्द होगा। उसका रीज़न ये है फ्रेंड्स, आपको हर बार लगेगा 1 से लेके 3 महीने के बीच में आपको जो है ना ब्लीडिंग होने वाली है। जैसे कि जब आपके पीरियड्स आते हैं, आपके डेट आते हैं, आपके पीरियड्स आते हैं, आपको जैसा दर्द होता है आपको वैसा ही महसूस होगा। बट जब आपका 8वां 9वां महीना चल रहा होता है और ये जो पेन है, तो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि बेटा होगा या फिर बेटी होगी। इसको इंग्लिश भाषा में बताऊं या फिर हिंदी भाषा में बताऊं तो इसको बोलते हैं मीठा मीठा दर्द होना। मीठे मीठे इस महिला हो रहा है और बच्चा जो है घूम रहा है।
जैसे आप अपनी पोजीशन चेंज करते हैं तो वो दर्द जो है वो गायब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको जो है देहाती भाषा में मीठे मीठे दर्द बोला जाता है और इंग्लिश में इसे फोर्स लेबर पेन कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर ये दर्द आपको हल्का हल्का बना हुआ रहता है और कमर से ये दर्द आपका स्टार्ट होता है तो बोला जाता है कि आपकी होने वाली संतान जो होगी वो एक बेबी बॉय होगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू, लव यू, बाय बाय।